Let's learn this word today. Belch. Belch is a verb and as a noun. How we can use? See here. Verb as a verb. हिंदी में होता है इसका मीनिंग डकार लेना. डकार लेना. One sentence you see. He has belched just now. उसके बाद दूसरा मीनिंग क्या है? To send out a lot of smoke etc. धुआं आदि वेग से बाहर फेंकना. The volcano belched smoke and ashes. This one. उसके बाद एज अ नाउन बेल्च मतलब सिर्फ डकार. यहाँ पे भार मतलब डकार लेना. बट एज अ नाउन डकार. He has had a belch just now. सो ये सेंटेंस और ये सेंटेंस का मीनिंग एक ही है. बस यहाँ पे एज अ नाउन यूज हुआ है, यहाँ पे एज अ वर्ब यूज है. थैंक यू.